दोस्तों कैसे हो आप लोग। मेरा गला बहुत बैठा हुआ है, तो अभी मैं स्टीम ले रही थी। 3-4 दिन हो गया। पहले बुखार से परेशान थी, फिर सर्दी खांसी, अभी गला बैठा हुआ है। स्टीम ले रही हूँ उसके लिए। ए माँ, मेरे गले में इतना दर्द हो रहा है कि मैं निगल नहीं पा रही हूँ। मैं कुछ खा भी नहीं पा रही थी, निगल नहीं पा रही हूँ। ऐसी हालत हो गई मेरी, पूरा कफ अंदर जमा हो गया है। तो स्टीम से थोड़ा सा खुल रहा है धीरे धीरे। मैंने इसमें ट्यूब डाल रखी मेडिकल से, या तो आप फिक्स भी कर सकते हो, फिक्स डाल सकते हैं और फिर भाप ले सकते हैं। और बहुत बुरी हाल है। 4-5 दिन ऐसा निकला ना मेरा। उस पर मैं सिलाई भी करनी थी। कस्टमर को 2 जोड़ी ड्रेस दिया मैंने सिल के, तबीयत ख़राब होने के बावजूद। फिर भी वो कह रही थी और एक ड्रेस सिलो। मैंने कहा नहीं, पहले तो मैं एक ही सिल रही थी, पर वो ज़बरदस्ती से फिटिंग अच्छी लगी तो कहने लगी दूसरा भी सिल दो। मैंने कहा नहीं, मेरी हिम्मत नहीं है। मैंने कहा मैं कैसे करके सिल रही हूँ मुझे पता, और उसे गाँव भी जाना था। तो मैंने कहा नहीं यार, मैं भले बाद में, क्योंकि मुझे भी गाँव जाना है, तो मैंने कहा बाद में मैं सिल लूँगी, पर अभी नहीं। तो दोस्तों मैं इसलिए वीडियो वगैरह ज़्यादा नहीं बना पा रही थी, ना यूट्यूब पे, ना इंस्टा पे, ना फेसबुक पे, क्योंकि मेरी तबीयत ही ठीक नहीं। और तबीयत ठीक नहीं होती ना, कुछ करना अच्छा नहीं लगता है। और घर का काम भी होता है, खाना बनाना होता है, पूजा पाठ होता है। सफाई तो मैं इतना कर नहीं पा रही थी, पर पूजा पाठ थोड़ा दिल अच्छा लगता है। और सिलाई कर रही थी मैं, तो अब थोड़ा बहुत तो सही है, पर अब थोड़ा आराम करूँगी मैं। अब मैं किसी का सिलाई विलाई कुछ नहीं लूँगी, क्योंकि मैं जब भी गांव जाती हूँ ना, मुझे उस समय काम आते ही आते हैं, और मैं ना नहीं बोल पाती किसी को। ये मेरी आदत है, मैं किसी को ना नहीं बोल पाती कि मैं नहीं सिलूँगी। उनका मन उदास हो जाता है फिर। तो इसके लिए तो दोस्तों मेरी तबीयत के लिए गॉड से प्रे करें कि मैं जल्दी ठीक हो जाऊं। उफ, ये देखिए फेस पूरा लाल हो गया है। फिर भी ओ मम्मा, गर्म पानी पी रही हूँ, अदरक वाली चाय पी रही हूँ, हल्दी वाला दूध पी रही हूँ, फिर भी ठीक नहीं हो रहा है। ठीक भी नहीं होती भाई मम्मा, बुरा हाल है मेरा। उफ, राधे राधे।